नमस्ते और एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल वुमेन्स मीडिया पर। क्या आप हिचकियों से हो गए परेशान? तो मैं आपकी दोस्त तृप्ति आपके लिए लेके आई हूँ कुछ अनोखी टिप्स। पहली टिप, हिचकी आने पर शहद खाएं। दूसरी, आंवले का चूर्ण और मिश्री मिलाकर खाएं। तीसरी, बर्फ का पानी पीने से हिचकी बंद हो जाती है। चौथी, अंगूठे से दूसरे हाथ की हथेली को दबाएं। पांचवी, नींबू और चीनी मिलाकर पीने से हिचकी रुक जाती है। ऐसे ही रोचक टिप्स एंड वुमेन फैक्ट जानने के लिए बने रहिए हमारे चैनल वुमेन्स मीडिया पर।